हाय फ्रेंड, मेरा नाम आकाश है और आज के इस वीडियो में मैं आपको जो है ना फैक्ट चार्जिंग का सलूशन बताऊंगा फ्रेंड। तो फैक्ट चार्जिंग को सबसे पहले चेक कैसे करते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए, फैक्ट चार्जिंग को चेक करने के लिए जो तरीका है वो सिंपल सा है। आपको चार्जिंग कनेक्ट करना है फ़ोन पे और यहाँ पे वोल्टेज चेक करना है बैटरी कनेक्टर पे। तो आप एग्जैक्टली चेक कर पाओगे कि प्रॉब्लम कहाँ पर है। ठीक है, तो अगर फ़ोन में फैक्ट चार्जिंग हो रही है ना तो वोल्टेज जो होगा वो 3.5 से कम आएगा, 3 पॉइंट से कम आएगा। ऑलमोस्ट जो है कुछ फ़ोन में 3 पॉइंट होता है, कुछ फ़ोन में लेकिन 3 पॉइंट प्लस ही होता है वोल्टेज। तो यहाँ पे देखिए 0.58 आ रहा है। ठीक है, इसका मतलब ये फ़ोन जो है ना फैक्ट चार्जिंग है। अब फैक्ट चार्जिंग क्या होता है कि जब आप बैटरी लगाओगे ना फ़ोन में तो ये इंडिकेशन शो करेगा, लेकिन बैटरी जो है वो लोड नहीं करेगी चार्जिंग को, मतलब उससे इनफ वोल्टेज नहीं मिल रहा है। देखिए अभी ये वोल्ट जो है ना चार्जिंग का इंडिकेशन दे रहा है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इसमें जो है ना, तो अभी जो है फ़ोन को खोल लेते हैं। ठीक है, सारे स्क्रूज को रिमूव करेंगे फ़ोन खोलने के लिए। देखिए ऑलमोस्ट ओपन कर दिया मैंने फ़ोन को। ठीक है, तो ये इसका जो है मदरबोर्ड है, पीसीबी, और यहाँ पे देखिए कारीगरी थोड़ी बहुत की गई है फ़ोन में, फिर कनेक्टर भी चेंज किया है। और यहाँ पे मुझे थोड़ा वाटर डस्ट पार्टिकल नज़र आ रहा है, आप भी देखिए। तो होता है फ्रेंड, कभी कभी चार्जिंग सेक्शन में डस्ट पार्टिकल होने की वजह से जो है ना ये फैक्ट चार्जिंग की भी प्रॉब्लम आती है। क्योंकि क्या होता है कि ग्राउंड के जस्ट बाजू वाला जो इंडिकेशंस होता है ना, वो इंडिकेशन की लाइन होती है और वो कहीं से शॉर्ट हो जाती है। उसमें पैरेलल में सीरीज़ में रेजिस्टेंस लगा होता है, तो वो सब की वजह से जो है ना इंडिकेशन होता है लेकिन चार्जिंग लोड नहीं लेती है। पॉजिटिव लाइन ब्रेक होने पर भी लोड नहीं लेती। तो फ़िलहाल अभी उसे अच्छे से क्लीन कर लिया है, फिर भी चार्जिंग लगाने के बाद जो वोल्टेज है वो उतना ही शो कर रहा है फ्रेंड। ठीक है, कोई जो है ना, तो अब जो है इसके पैनल को ओपन करेंगे। पैनल को ओपन करने के लिए कई बार मुझे कमेंट में पूछा जाता है, तो मैं आपको सिंपल तरीका बताऊंगा जिससे आप पैनल को ओपन कर सकते हो। ठीक है, उसमें कोई बोर्ड जो है ना उसकी प्रिंट डैमेज नहीं होगी। आपको ब्लोअर से राउंड राउंड हल्का हल्का जो है ना जॉइनिंग पे, वहाँ पे आपको ब्लोअर घुमाना है, थोड़ा वो हीट होना चाहिए ताकि ये ऑलमोस्ट जो टेम्परेचर होगी वो ब्लोअर की 400 प्लस होनी चाहिए। और उसके बाद जब आप हीट करोगे ना तो चिमटी से आपको कॉर्नर से, देखिए ये कॉर्नर में गैप होते हैं, वहाँ से उठाना है। देखिए हल्का सा आप प्रेस करोगे वो पूरा फ्रेश जो है ना वो निकलेगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी प्रिंट डैमेज होने में। ठीक है, तो इस तरीके से आप जो है पैनल को भी निकाल सकते हो। कई बार मुझे कमेंट सेक्शन में ये चीज़ें पूछी जाती है, तो मैं आपको दिखा दिया कि आप कैसे निकाल सकते हो। देखिए पूरा फ्रेश है। तो इसमें फ्रेंड होता है चार्जिंग सेक्शन में कभी कभी जो है ना बैटरी पॉजिटिव पे R200 या R20 का एक रेजिस्टेंस लगा होता है। ठीक है, वो काफ़ी हाईलाइट रेजिस्टेंस है, आप देख पाओगे, मैं दिखाता हूँ आपको नज़दीक से। तो कभी कभी क्या ये कंटिन्यूटी शो नहीं करता, इसे कंटिन्यूटी शो करनी चाहिए। अगर आप रेजिस्टेंस की वैल्यू चेक करना चाहते हो तो आप 20K पे रख सकते हो, लेकिन अभी यहाँ देखिए कंटिन्यूटी चेक कर रहा हूँ मैं, वहाँ तक ठीक है और उसके बाद भी ठीक है, यानी रेजिस्टेंस जो है वो ओके है फ्रेंड। अमूमन फैक्ट चार्जिंग में ये प्रॉब्लम्स होती है। तो अब क्या होगा, या तो आईसी तक जो है ना उसकी सप्लाई नहीं पहुंच रही होगी। वहाँ पे देखिए 6 लाख की एक आईसी है, वो आईसी तक जो है ना बैटरी पॉजिटिव से इंटर नहीं कर रहा होगा वोल्टेज, तो भी फैक्ट चार्जिंग होता है। अगर इंटर कर रहा है तो आउटपुट बरोबर नहीं दे रहा होगा, तो भी प्रॉब्लम होती है। तो अगर आउटपुट नहीं दे रहा है तो इसका मतलब चार्जिंग आईसी में प्रॉब्लम है। अगर आउटपुट के बाद प्रॉब्लम आ रही है तो वहाँ पे कभी कभी जो है ना ट्रांजिस्टर लगा होता है, वो ट्रांजिस्टर में भी प्रॉब्लम्स होती है। ठीक है, तो ऐसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे। तो फ़िलहाल इस फ़ोन में जो प्रॉब्लम्स आ रही है ना, लाइनिंग की प्रॉब्लम आ रही है फ्रेंड। यहाँ मैंने चेक किया है अभी, इसका जो वोल्टेज है ना वो बैटरी पॉजिटिव से, जो चार्जिंग पॉजिटिव से जो है ना लाइन ब्रेक है इसकी, यहाँ आईसी तक देखिए नहीं पहुँच रही है, रीडिंग जो है ना नहीं आ रही है प्रॉपर। तो अभी चार्जिंग कनेक्ट करके देखिए बैटरी पे चेक कर रहा हूँ ग्राउंड करके, तो आईसी पे जो है ना कोई जो है ना वोल्टेज नहीं जा रहा है। तो इसका मतलब इंडिकेशन की जो लाइन है वो ग्राउंड के जस्ट बाजू वाली होती है, तो वो इंडिकेशन लाइन प्रॉपर है, लेकिन ये जो है चार्जिंग नहीं ले रहा है। तो इसमें जो प्रॉब्लम है ना फ्रेंड वो खाली ये है कि इसकी पॉजिटिव लाइन जो है ना बैटरी कनेक्टर से बैटरी आईसी तक जो है वो नहीं जा रही है। ठीक है, बैटरी i6 के अमूमन जो पॉइंट है वो डायरेक्ट यहाँ से सप्लाई दिखानी चाहिए, जो कि नहीं दिखा रहा है।
तो इसीलिए जो है ना हम क्या करेंगे, जंपर करेंगे बैटरी पॉजिटिव से। तो आप चाहो तो डायरेक्ट आईसी पे भी जंपर कर सकते हो, या फ़ोन में कहीं पे दिया होता है VCH करके पॉइंट दिया होता है, या CH करके पॉइंट दिया होता है, तो यानी वो बैटरी कनेक्टर का पॉजिटिव पॉइंट है। वहाँ पे आपको रीडिंग जो है वो चेक करनी है, वो 500 के आसपास रीडिंग्स आती है। तो अभी देखिए यहाँ पे मैंने जंपर कर दिया है इसके अंदर, मैं आपको दिखाता हूँ नज़दीक से। ये देखिए यहाँ पे जंपर किया है मैंने, VCH का पॉइंट था जिसको बैटरी कनेक्टर के पॉजिटिव से जोड़ दिया। तो उसके बाद जो है वो रीडिंग आ रही है, मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ अभी। तो इस तरीके से जो है ना फैक चार्जिंग की प्रॉब्लम को रिज़ॉल्व कर सकते हैं फ्रेंड। अभी देखिए यहाँ पे VCH का पॉइंट था तो इजी हो गया, नहीं तो यहाँ मुझे डायरेक्ट IC के जो है अपर पार्ट पे या इन जो है वो रीडिंग के थ्रू चेक करना होता है। तो इन फ्यूचर मैं आपको दिखाऊंगा अगर वैसा कोई फ़ोन आया है मेरे पास तो। यहाँ भी फ़िलहाल देखिए जंपर जो है वो क्लियर दिख रहा होगा आपको। ये देखिए यहाँ पे VCH की जो विंडीज़ थी वहाँ से मैंने शॉर्ट किया है, और उस तरीके से जो है ना अभी ये वर्क कर रहा है। तो सप्लाई भी चेक कर लेते हैं कि कितनी रीडिंग्स आ रही है। तो देखिए यहाँ पे जो रीडिंग है वो ऑलमोस्ट जो है रीडिंग 3 के आसपास आनी चाहिए, कुछ में 3+ होती है। तो लेकिन मिनिमम जो रीडिंग होती है ना फ्रेंड, अलग अलग फ़ोन की अलग अलग रीडिंग्स है, तो जो मिनिमम होती है 3 के आसपास होनी चाहिए। अभी देखिए शायद चार्जिंग प्लग बराबर नहीं हुआ है, तो फिर से एक बार प्लग करके चेक करते हैं। देखिए अभी प्लग कर दिया है मैंने, फिर से एक बार रीडिंग को चेक करते हैं। तो देखिए रीडिंग जो है वो 3.20 आ रही है, ठीक है। तो यानी इस हिसाब से फ़ोन जो है वो चार्ज होगा। अब हम क्या करते हैं, इसको फिटिंग कर लेते हैं। फिटिंग करके जो है ना चेक करेंगे कि बैटरी जो है वो लोड हो रही है या नहीं। मैं कोशिश करूँगा कि आपको पूरी लोड होके दिखा सकूँ। तो अभी से फिर से स्टिक करने के लिए भी देखिए फ्रेंड, आपको ऐसे स्टिक करना है क्योंकि पैनल को हमने रिमूव किया है। तो हम एक बार प्रॉपर, एक अच्छा कारीगर इन चीज़ों पे ध्यान देता है फ्रेंड, ठीक है। तो आप जो है इस तरीके से जो है ना इसे स्टिक कर सकते हो, और फिर जो है प्रॉपरली ये स्टिक हो जाएगा, और फ़ोन को एक स्टेप पे फिटिंग भी कर सकते हो, ठीक है। तो उस हिसाब से जैसे फ़ोन फिटिंग होता है प्रॉपरली, वैसे एग्जैक्टली फिटिंग हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ना आप पैनल को रिमूव भी कैसे करना है वो भी मैंने बताया, और अब फिटिंग कैसे करना है वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप फ़ोन को जो है ना पैनल पे फिट करेंगे। पैनल पे फिट करने के बाद जो है बैटरी लगा के मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा कि फ़ोन का जो रिजोल्यूशन है वो हुआ है या नहीं। अमूमन ये अभी फैक चार्जिंग रिमूव हो गई है, क्योंकि 3+ जो रीडिंग्स आ रही है उस हिसाब से जो है ना ये वर्क करेगा प्रॉपरली, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसको वर्क करने में, ठीक है। तो अब जो है फिटिंग करके चेक करेंगे कि रीडिंग जो है वो कितनी आ रही है और बैटरी जो है वो लोड हो रही है या नहीं, ठीक है। तो बैटरी लगा देते हैं, स्टिकर्स भी लगा देंगे प्रॉपरली। देखिए तो अभी ये स्टिकर लगा दिया हमने। अब फ़ोन को ऑन कर रहे हैं। तो ये फ़ोन जो है ना बैटरी इसकी पूरी ठंडी है फ्रेंड। तो अब जो है फिर से चार्जिंग लगाएंगे और चेक करेंगे थोड़े टाइम बाद। तो अभी ये मैंने रख दिया है। कुछ समय बाद जब इसकी रीडिंग चेक करेंगे फिर से, स्क्रूज़ को टाइट कर देते हैं सारे। तो ये थोड़े टाइम बाद अगर फ़ोन ऑन होगा फ्रेंड, तो इसका मतलब ये है कि जो बैटरी है वो लोड ले रही है चार्जिंग को, क्योंकि ये बैटरी पूरी ठंडी थी। तो थोड़े समय बाद जब हम इसे चेक करेंगे तो ये ऑन होनी चाहिए चार्जिंग प्लग पे ही, ठीक है। क्योंकि पहले क्या था, इसका बैटरी पूरी ठंडी थी और वो तुरंत ही शट डाउन का एरर दे देता था, लेकिन अभी ये शट डाउन का एरर दे रहा है या नहीं वो भी हम चेक कर लेते हैं एक बार, ठीक है। तो अब ये ऑलमोस्ट डन हो चुका है। बैटरी लगा के अब फ़ोन को ऑन करके चेक करते हैं। अगर बैटरी लोड हो रही होगी तो फ़ोन ऑन होगा और शट डाउन का एरर नहीं आएगा, ठीक है। तो देखिए अभी जो है फ़ोन ऑन हो रहा है, ये चार्ज हो रहा है। अब इसे ऑन करके चेक करते हैं, तो फिर ऑन होगा तो ये डन हो गया है फ्रेंड, कि प्रॉब्लम का रिजोल्यूशन जो है वो हो चुका है, ठीक है। तो देखिए ये ऑन भी हो गया है अभी। तो इस हिसाब से प्रॉब्लम का जो रिजोल्यूशन है वो ख़त्म हो चुका है। और अगर आप देखोगे तो ये प्रॉपरली बैटरी जो है वो फुल चार्ज हो गई। ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ फ्रेंड, क्योंकि प्रॉब्लम का रिजोल्यूशन जो है वो हो चुका है, ये डन होना चाहिए। तो ये कुछ समय बाद जब मैंने ऑलमोस्ट
हाँ 1.5 आवर्स तक इसको चार्जिंग में प्लग किया था, तो इसकी बैटरी जो है वो फुल चार्ज हुई है। ठीक है, तो ओवरऑल अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, और इन फ्यूचर आप हमारे मोबाइल रिपेयरिंग के वीडियोस देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि मैं ऐसे इजी ट्रिक्स वीडियोस अपलोड करता हूँ इलेक्ट्रिकल रिलेटेड या मोबाइल रिपेयरिंग रिलेटेड, जिससे आप कुछ ना कुछ ज़रूर सीख पाओगे। ठीक है, सो थैंक यू।